एक एक करोड़ रुपया एक एक परिवार को, एक एक परिजन को मिलना चाहिए। और मैं अभी नागपुर भी जा रहा हूँ, जहाँ बच्चे भर्ती है। मैं मुख्यमंत्री से आग्रह करता हूँ वो भी नागपुर जाए, उन परिवारजनों से मिले। आखिर वेदना क्या है समझनी पड़ेगी। ये सरकार हमारी है, मुख्यमंत्री हमारे हैं, राजनीति का मुद्दा ही नहीं है। ये हमारे मध्य प्रदेश के मूल जो चरमरा गई व्यवस्था उसको सुधारने का मुद्दा है। सत्ता आएगी जाएगी, पद आएंगे जाएंगे, कोई बनेगा कोई नहीं बनेगा, कोई जीतेगा कोई हारेगा, ये क्या लोगों की जान पे नहीं हो सकती ये बात। तो मैं फिर से आग्रह करता हूँ सीएम साहब से कि आप आ रहे हैं साधुवाद, पर ठोस निर्णय लेके जाना और ठोस कदम भी लेना। लगना चाहिए कि मुख्यमंत्री की रीढ़ की हड्डी है। भैया कई ऐसे बच्चे जिनका नाम नहीं है वो भैया जी से हाँ मैंने बताया, ये कई रिकॉर्ड में आए हैं।